घने बांसों वाले जंगल में एक मैना रहती थी। वो जैसे ही अंडे देती, सुबह आते ही अंडे गायब। एक दिन उसने देखा कि एक छिपकली रात में आकर सारे अंडे खा जाती थी। अगली रात उसने पूरा प्लान बना लिया। उसने अंडों जैसी दिखने वाली कठोर सफेद पत्थर की नकली अंडे बना दिए और असली अंडे किसी दूसरी खोल में छुपा दिए। रात को वही छिपकली आई जो हर बार उसके अंडे खा जाती थी। इस बार भी उसी घमंड में चोंच लगाई और टक, दांत टूटने जैसी आवाज आई। छिपकली दर्द से उछल पड़ी, पूरे पेड़ में हड़कंप मचा दिया। ऊपर डाली पर बैठी मैना बोली, अंडे खाती थी, आज दिमाग खा गया क्या?